3 chess bar, Kinderpur is up. Hibi, hooray. 3 chess bar, Kinderpur is up. Hibi, hooray. 3 chess bar, Kinderpur is up. Hibi, hooray. Rajesh Rao, Jindabad. Rajesh Rao, Jindabad. Rajesh Rao, Jindabad. थैंक यू আরো একবার এই সুন্দর তিন জঙ্গার আমাদের বেলুন উড়িয়ে এই মুহূর্তে শুভ সূচনা করছেন রেসপেক্টেড বাবুল ব্যানার্জি মহাশয় থেকে শুরু করে দেবাশিষ বাংলার মানুষ কিন্তু আজ ভালো আছে আমাদের দিদি আমাদের সকল নিউ ইয়ার উপলক্ষে 21 জানুয়ারি রবিবার খিদিরপুরে রাজেশ কুমার সাউয়ের প্রযোজনায় অনুষ্ঠিত হয়ে গেল খিদিরপুর উৎসব এবং সেখানে অনেক ইভেন্টের আয়োজন করা হয়েছিল তার মধ্যে প্রধান যেটি ছিল সেটি হলো ব্লাড ডোনেশন ক্যাম্প সেখানে বহু মানুষ অংশগ্রহণ করেছিল এবং অনেক প্রতিযোগিতারও ব্যবস্থা ছিল বসে আঁকো প্রতিযোগিতা গোয়াজু লাইক মিউজিক্যাল চেয়ার ফুচকা কম্পিটিশন শঙ্খ কম্পিটিশন এই সব অনুষ্ঠানেও অনেক মানুষ অংশগ্রহণ করেছিল সেখানে অনেক সামাজিক কাজকর্ম হয়েছে যেমন হুইল চেয়ার বিতরণী সাইকেল ভ্যান বিতরণী ক্লোথস ডিস্ট্রিবিউশন এরকম নানা ধরনের কাজ হয়েছে ইতিমধ্যেই 21 জানুয়ারি খিদিরপুর উৎসবে সেখানে উপস্থিত ছিল বহু নাম করা ব্যক্তিত্বরা এবং রাজনৈতিক ব্যক্তিত্বরাও উপস্থিত ছিল এবং এই অনুষ্ঠান খুব সুন্দর করে পরিকল্পিত হয়েছিল চলুন শুনে নেব তাদেরই মুখ থেকে কিছু কথা খুব ভালো খিদিরপুর উৎসব উৎসব বলতে যেটা বোঝায় সকলে এখানে এসেছেন এত মানুষ মানুষের সমাবেশ ব্লাড ডোনেশন ক্যাম্প হচ্ছে যেটা মানুষের পাশে দাঁড়ানোর কাজ এবং হুইল চেয়ার ডিস্ট্রিবিউশন হচ্ছে ব্ল্যাঙ্কেট ডিস্ট্রিবিউশন হচ্ছে তাই জন্যে এসে সত্যি এখানে ভালো লাগছে থ্যাংক ইউ আমি আবার বলছি এই মানুষের সমাগম এই উৎসব খিদিরপুর উৎসব নয় মানুষের উৎসব হয়ে গেছে আমি সেই মানুষকে ধন্যবাদ এবং কৃতজ্ঞতা জানাই আর রাজেশ কুমার সাউকে আমার অনেক অনেক শুভেচ্ছা খিদিরপুর উৎসব দেশে মানুষের উৎসবে পরিণত করে রক্তদান থেকে শুরু করে কম্বল বিতরণ থেকে কি বলবেন খুব ভালো লাগছে রাজের প্রথম থেকে থেকে যে খিদিরপুর উৎসব করছে সেই খিদিরপুর উৎসবে সর্বপ্রথম দাদা হিসাবে আমি ওকে মাথায় হাত রাখি ছাত্র পরিষদটা ও আমার হাত ধরেই করে ইভেন আমি মনে করি ওকে আমি ভালোবাসি আমার ছোটো ভাইয়ের মতো ও এই খিদিরপুর উৎসবটা এত বছর ধরে এখানে করেছে আজকে আমি কথা দিয়ে গেলাম যে খিদিরপুর উৎসবটা একটু বড় জায়গা নিয়ে করতে হবে খিদিরপুর উৎসবটা বড় জায়গা নিয়ে করলে রাজেশের জায়গাটা পরিচিতি আরও বাড়বে ইভেন আমি মনে করি মানুষ ছোটো থেকে বড় হয় রাজেশ ছোটো থেকে বড় হচ্ছে আমি দাদা হিসাবে রাজেশকে আশীর্বাদ করে যাই রাজেশ এরকমভাবে কাজ করুক রক্তদান উৎসব থেকে শুরু করে হুইল চেয়ার থেকে শুরু করে কম্বল উপহার থেকে শুরু করে নানান রকম কাজের মাধ্যমে যে কাজ করেছে এই কাজকে আমি ধন্যবাদ অভিনন্দন 23 জানুয়ারি আমাদের যে রক্তদান উৎসব সকাল 9টা থেকে স্টার্ট হবে সন্ধ্যে 6টা পর্যন্ত আমি প্রতিটা মিডিয়ার সবাইকে আহ্বান করবো ইভেন দর্শকদের আহ্বান করব সকাল 9টা থেকে সন্ধ্যে 6টা পর্যন্ত রক্তদান উৎসব হবে 3000-এর ওপর ডোনার হবে ইভেন ভারতবর্ষের বুকে এটাই রেকর্ড করবে কালীঘাট পোস্টাবার্স অ্যাসোসিয়েশন যে এই রক্তদান উৎসব 25 বছর সিলভার জুবলি খিদিরপুর উৎসব যে প্রোগ্রাম হ্যাঁ সে পুরাই উৎসব হ্যাঁ ইহা পে রাজেশ জিস তর প্রোগ্রাম কিয়া হবকো পুরা কটপোর্ট এরিয়া কে পুরা ভবানীপুর পুরে এরিয়া কো জোর দিয়া হ্যাঁ ইহা সঙ্গম দিখ রা হ্যাঁ তৃণমূল কাজ জুয়ার ইহা পে এই বোলেন সামাজিক কার্য কে বারে কে বোলেগা সামাজিক লোকো হুইল চেয়ার দিয়া যা কম্বল দিয়া যায়গা বচ্চো কে লিয়ে প্রোগ্রাম কিয়া গয়া ইস পে কে বোলেগে তৃণমূল কংগ্রেস সামাজিক কাম কে লিয়ে বনা হ্যাঁ और ये हमेशा तृणमूल कांग्रेस के जो लोग हैं समाज के काम ही आते हैं व्हील चेयर ब्लड डोनेशन और किताब बोई जितने भी लोग देते हैं ये सब तृणमूल कांग्रेस में ही है और कोई पार्टी में नहीं है सर बहुत अलग अलग राज्य से पार्टी के लोग आए हैं नेता है इनके बारे में क्या बोले कैसा लगा उनसे बातचीत कर वो उन लोग देखे हैं कि सुने थे कि बंगाल में किस लोग किस तरह से लोगों से जुड़ता है क्योंकि और स्टेट में इस तरह से लोगों से जुड़ा नहीं जाता है बंगाल एक देख के उन लोग अपने अपने राज्य में जाके इसका उपयोग करेंगे ये राजेश बराबर ही खिल को लेके चिंता अपना करता है और बराबर ही संगठन में हर आदमी का
बगल में खड़ा होके वो हर आदमी का लिए करते हैं सब कुछ, उसके लिए हम लोग सब है, ममता बनर्जी है, अभिषेक बनर्जी है, मदन मित्तल है, उसका कोई भी डर कर लगेगा हम लोग उसके संग में हर टाइम हर समय रात बोलिए दिन बोलिए सब समय उसका पास है। उसका प्रोग्राम में जहाँ भी रहे सब छोड़ के मैं इसका खिदमत पर उस समय आते हैं। राजेश कुमार सबर उद्योगे एखे खिदिरपुर उत्सव है। उत्सव मान विभिन्न विभिन्न सम्प्रदायर मानुष विभिन्न बंडर मानुष एखे विभिन्न अतिथिवृंद सामिल है। ये मेलबंधन है एवं उत्सव के केंद्र कर रक्तदान शिविर है, अर्थनैतिक भाव पिछले पड़ा मानुष्ठ मध्य वस्त्र वितरण है और शारिक भाव जरा अक्षम तर ट्राई सैकेल देा है। आज के सामाजिक अनुष्ठान नेत्री ममता बनर्जी बोलें एक भलो सामाजिक कर्मी ना हम भलो राजनैतिक कर्मी हो जाए ना, तर सामाजिकता बद दिए राजनीति है ना। हमें सवार आगे मानूष मानूष हिसाब से समाज प्रति दायित्व करतब्य आज से दायित्व करतब्य के कर्मसूचीगुलो पालन करा उचित। आज के पालन करते हमें धन्यवाद जाना कर्मसूची सार्थक हक ये हमारे कमना कर खिदिरपुर में पहली बार एंट्री नहीं है, बस खिदिरपुर उत्सव में पहली बार एंट्री है। देखिए उत्सव है, उत्सव की तरह सेलिब्रेशन और आप लोग को दिख रहा है और सब पता चला कि राजेश कितना पॉपुलर है और इंसानों के लिए कितना काम करता है। यही आप इनका यहाँ का एनवायरनमेंट देखिए आपका साबित हो जा रहा है। राजेश भाई के टीम के लिए क्या कहेंगे जुनैद भाई? भाई जैसे हम लोग बोलते हैं दीदी तुम्हें एगिए चलो हम लोग तुम्हारे साथ आछी, वैसे ही राजेश को बोलेंगे कि राजेश तुम्हें एगिए चलो हम लोग सबाई तुम्हारे साथ आछी। राजेश भाई के लिए कोई एक दो लाइन होगा? देखिए हम तो गाना करते दीदी के लिए, आप लोग जानते ही हैं दीदी के लिए गाना हो जाए। बस एक ही बात बोलेंगे जो काम का इंसान है उसके लिए मेरे ख्याल से गाना करने की जरूरत नहीं। तृणमूल कांग्रेस एक ऐसी पार्टी है, उस पार्टी में एक ही छत के नीचे जितने लोग भी रहते हैं वो सब लोग जो एक फैमिली एक परिवार है। तो 2024 के लिए मैंने एक गाना किया था भारत जुड़े एक नाम दीदीमणि राचे अनेक दाम उन्नयनेर कांडारी दीदीमणि गुणेर भंडारी भारत जुड़े। इससे ज़्यादा गा दूंगा तो फिर भाई रिलीज के टाइम क्या सुनोगे आप लोग, इतना ट्रेलर रहने दो अभी। बहुत बहुत शुक्रिया। खिदिरपुर उत्सव के नाम से हो रहा है, वाकई में उत्सव लग रहा है, लग रहा है जिस तरह लोगों का सैलाब जैसे एक मेला की तरह लग रहा है, जिसके लिए राजेश पूरा मेहनत करके इतने बड़े प्रोग्राम को करना बहुत बड़ी बात है। इसलिए राजेश की जितनी भी तारीफ की जाए हर साल की तरह जैसे आज इस साल ने किया आगे बार भी इंशाल्लाह ये करेंगे, उस वक्त भी आपका साथ ऐसे ही बना रहेगा, हमेशा रहेगा। खिदिरपुर आवाम को क्या बोलना चाहती हैं इस प्रोग्राम के लिए, क्या बोलना चाहती हैं कि इस प्रोग्राम में खिदिरपुर आवाम क्या बोलना चाहती हैं खिदिरपुर आवाम को? खिदिरपुर आवाम के लिए यही कहना चाहेंगे कि ब्लड डोनेशन कैंप जो हो रहा है, मेरी गुजारिश है कि अगर हर क्लब हर कैंप में हो तो जिस तरह ये ब्लड डोनेशन के जरिए हम किसी की हेल्प कर सकते हैं, किसी की जान बचा सकते हैं, क्योंकि ब्लड का कोई नाम नहीं होता है, ब्लड का जो ग्रुप होता है तो अगर कोई भी मजहब मतलब हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कोई भी ब्लड दे तो ब्लड किसी को भी किसकी हेल्प लग जाएगी, किसकी हेल्प मिलेगी, ब्लड एक ग्रुप से मिलता है और इसके जरिए हम बहुत हेल्प कर सकते हैं। इसलिए इसके लिए राजेश शाह को हम बहुत काम ही है समाज का मदद करना और हम लोग का 15 साल से यही उद्योग चला आ रहा है। हम लोग हर एक आदमी के बगल में खड़ा रहना चाहते हैं, जिसको भी जो तकलीफ हो वो हम लोग के पास आए और हम लोग से अगर कुछ हेल्प हो सकता है हम लोग जरूर करें। और खिदिरपुर उत्सव के माध्यम से हम लोग गौनो विवाह व्हील चेयर डिस्ट्रीब्यूशन एकेडमिक की डिस्ट्रीब्यूशन राशन डिस्ट्रीब्यूशन टोटल प्रोग्राम करते हैं। हम लोग का 1500 के आसपास ब्लड डोनेशन हो रहा है और 2000 बच्चा ड्राइंग में बैठा है, 10000 साड़ी कम्बल वितरण हो रहा है। जितना हो सकता है खिदिरपुर उत्सव के माध्यम से हम लोग कोशिश करते हैं। बहुत सारे कितने का नाम लेंगे? 1500 1500 कब से कर रहे हैं आप? ये 15 साल से हो रहा है और
आगे क्या क्या समाज के लिए करेंगे? हम लोग चेष्टा करेंगे, हम लोग ये संस्था हम चाह रहे हैं कि कुछ वीडो लोग के लिए कुछ हेल्प करें। हम लोग एक ओल्ड एज होम खोलने का भी चेष्टा कर रहे हैं, जिसमें जो औलाद अपना माँ बाप लोग को घर से निकाल देता है उन लोग को हम लोग वहाँ स्टे करने के लिए एक ओल्ड एज होम का चेष्टा कर रहे हैं। जो इसका जिसका कितने लोग क्या साड़ी कंबल डिस्ट्रीब्यूशन 10,000 साड़ी कंबल वितरण हुआ है। हम लोग वार्ता कर यही देना चाहते हैं कि अगर हम लोग समाज के साथ जुड़ेंगे और अगर एक दूसरे के बगल में खड़ा रहेंगे तभी एक दूसरा इंसान मजबूत होगा। तो हम लोग जो नीडी पर्सन है उसके पास हर तरह का सुविधा हम लोग वहाँ तक पहुँचाना चाहते हैं। यही हम लोग का वार्ता है कि हर एक इंसान को एक इंसान का बगल में खड़ा रहना चाहिए। नहीं, इसमें एक मुस्लिम है और एक हिंदू है, दो समुदाय है, दोनों का नियम के अनुसार शादी हुआ है और उन लोग को टोटल समान हम लोग जो है शादी में जो लगता है एक संसारी जीवन व्यतीत करने के लिए पलंग अलमारी फ्रिज टीवी सब हम लोग दे रहे हैं अपने तरफ से और उन लोग को हम लोग चेष्टा कर रहे हैं कि एक जॉब भी प्रोवाइड कर सके और खाना पीना भी उन लोग का दोनों फैमिली की तरफ से खाना पीना का भी आयोजन किया गया है। आने वाले दिनों में खिदिरपुर उत्सव में और क्या क्या चीज़ें जुड़ने वाली हैं? जितना सोशल एक्टिविटीज होगा सभी जोड़ेंगे एक साथ। सामान क्या क्या दे रहे हैं आपके तरफ से? हम लोग पलंग दे रहे हैं, फ्रिज दे रहे हैं, टीवी दे रहे हैं, अलमारी दे रहे हैं और दोनों बोथ साइड फैमिली को खाना पीना का अरेंजमेंट है, रजिस्ट्री कंपलसरी है और चेष्टा कर रहे नौकरी भी देने का। खिदिरपुर यही सिखाता है, बाहर के लोग आके बोलते हैं खिदिरपुर में आना ये है वो है, लेकिन जो खिदिरपुर में रहता है, जो खिदिरपुर आदमी से मिलता है वो जानता है खिदिरपुर में जितना यूनिटी है वो कहीं और नहीं है। तो यहाँ हम लोग हमेशा एक दूसरे से मिल के ही रहते हैं, आपस में हम लोग कोई रंजिश नहीं है और हम लोग चाहते हैं एक साथ मिल के दीदी का हाथ को मजबूत करें। सर न्यू ईयर पे क्या बोलेंगे? न्यू ईयर आया है, 24 आया है, 23 गया है, 23 में चाहेंगे सभी मैंने पब्लिक हर एक आवाम को चेष्टा करेंगे कि हर एक आदमी सुख शांति से रहे और किसी से कोई झगड़ा ना करे, कोई हिंदू मुस्लिम ना करे और एक होके रहे।